अगर आपको लगता है आपका परिवार बड़ा है तो ये सुनो। चलो, सबसे पहले, क्या आपको पता है दुनिया का सबसे बड़ा परिवार मिजोरम इंडिया से है? जोना चाना की 29 बीवियां थीं, 14 बच्चे और 30 पोते पोतियां, मतलब एक पूरा गांव। अब बात करते हैं सोने की। इंडियन घरों में ज्यादा सोना है कई देशों के पूरे रिजर्व से भी। मानो या ना मानो, इंडियन औरतें अकेले 25,000 टन से ज्यादा सोना रखती हैं। इतना सोना देख के तो मिडास भी जल जाएगा। और आखिर में, इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा वेजिटेरियन नेशन है। लगभग 38% लोग पूरे वेजिटेरियन हैं। मतलब पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा वीगन्स और वेजिटेरियंस यही हैं। अगर आपको ये फैक्ट्स अच्छे लगे तो लाइक करो और सब्सक्राइब करो और भी ऐसे मजेदार ट्रिविया के लिए।